ये है मेरे चैनल के 30 डेज चैलेंज का तीसरा दिन। आज मैं आपको दिखाऊंगा अपने बर्ड्स के एग वगैरह। पौधों में पानी नहीं था, मैंने पानी भर लिया। जब तक पानी भरा है आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई। मैंने इसमें 100 सब्सक्राइबर करने इसी मंथ में, तो भाई मैंने पानी जैसे ही डाला। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ अपने जावा के बच्चे। तो भाई मेरे जावा के नीचे हैं 3 बच्चे, ये देखें आप, माशाल्लाह बोल देना कितने क्यूट बच्चे हैं। अब मैं दिखाता हूँ अपने आपको इस पेयर के बच्चे। इसके नीचे थे 7 अंडे, जिनमें से एक तो ख़राब है, और इस पेड़ के नीचे था सिर्फ एक ही बच्चा। यार 5 अंडे दिए थे, जिनमें से सिर्फ एक ही बच्चा निकला था, और डायमंड डब के लिए भाई यही बच्चा निकला। माशाल्लाह बहुत प्यारा कलर था। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।